कितनी गर्मी हो रही है, हमारे को जूस पिला देती हूँ। आज तो मम्मा को डरा दी रहूंगी। कहाँ गई हमारा, दिख नहीं रही। मजा आएगा। किधर हो हमारा बेटा? मम्मी डर गई, मम्मी डर गई। देखो इधर आ तू। मम्मी को डराती है? हाँ मम्मी को डराती है। देख मैं तेरे लिए जूस लेके आई हूँ ताकि हमारे को गर्मी ना लगे, और आप डरा रही हो। सॉरी मम्मा। रुको मैं तुम्हें बताती हूँ। अब अमायरा ने मुझे डराया था ना, अब बताती हूँ उसको। उसी में तो पता चले कि मम्मा भी डरा सकती है।